गुड आफ्टरनून दुदत सर, रविश सर स्टार्ट कर रही हूँ। रविश हेलो। सर, हाँ यस सर, सर कैन वी हाँ स्टार्ट? थोड़ी थोड़ी ऑडियंस आवा दियो, 10-15 जन। ओके ओके, फाइन फाइन फाइन। हाँ सो सर, एट दैट टाइम यू कैन डू रिकॉर्डिंग, नो इश्यू। ओके ओके। हाँ ओके। ओके मैडम, चालू कर ही दियो मैडम। फाइन फाइन। ओके ओके, वेरी वार्म गुड आफ्टरनून टू ऑल। एक्चुअली देयर इज अ टाइम वेयर पीपल आर टेकिंग लंच एंड देन दे आर डिलेइंग टू जॉइन एंड देयर आर सो मेनी पीपल, बट एनीवे वेरी वार्म गुड आफ्टरनून टू ऑनरेबल ट्रस्टीज ऑफ विद्यापति गर्ल्स इंस्टीट्यूशन, रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल डॉक्टर पीयूष जैन सर, डिपार्टमेंट हेड प्रोफेसर अच्छी राग सर, टीएनपी मेंबर ऑफ इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट प्रोफेसर रविश सर, ऑल स्टाफ मेंबर्स एंड डियर स्टूडेंट्स ऑफ अवर एस एन पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड रिसर्च सेंटर उमराग, माई सेल्फ टेक्नोलॉजी एंड रिसर्च सेंटर वेलकम ऑल इन बिहाफ। व्हेन यू हैव नॉलेज यू हैव आइडिया, बट हाउ टू गेट अकोमोडेटेड इन अ वेरियस फ्रेम विद इंप्रूव्ड पर्सनालिटी विद इंप्रूव्ड कम्युनिकेशन स्किल, दिस नॉलेज इज अ लेकिंग इन सो मेनी स्टूडेंट्स। सो इन दिस पैंडमिक टाइम वी आर हियर विद अवर स्टूडेंट्स टू मोटिवेट एंड गाइड देम in these specific technical events consistently. So today, training and placement cell of our institute is organized this webinar to boost their confidence and make them aware about training recruitment process by improving their personality and by improving their communication skills to get job in different sectors. We are here to welcome Mr. Dudal sir. One of the leading parties. But before giving speakers, the department is established since many years, having an intake of 20, and our students achieved many success by this field by using a very different tactic from their eminent faculty member support. So here, all students are waiting to gain knowledge and information from Dudat sir. So I will end to start the session. Thank you, Ravish. Okay. Thank you, madam. So Dudat sir is the head of the business in various reputed organizations and firms, having vast experience in training and placement sector of the different fields. So I will request sir, kindly start your session. Yeah, Ravish. Thank you.
SN Patel, College Management and Trustee, ma'am and sir. Today is the fourth day of this regular session about the communication skill, personality development, and the opportunity in private sector venture. So I think today the faculties are electrical and electronics, right? Yes, sir. Yes. Yeah. Okay. I think myself, Asmuk Dudat, I've done my engineering from LD College of Engineering in 1997, and I have done job for at least 8 years in industry as a project head, and then after moved into the education and training and placement field for full-time job, and I have been working in this for last almost 20 years. So today's scenario for engineers into the market is the very worst. So every engineer, apart from their core sector, they wish to take a chance in different sector available around them. So one of that sector is banking and finance sector. I would like to inform you all that today, in today's scenario, the banking and finance sector is very much in demand. Okay, nowadays almost 85% graduate wish to join these sectors just because of their reliability, their security, their safety, and their reputation. So you people can take chance in a private sector bank as well. So I will explaining the what are the procedure or what are the requirement of private getting the private sector bank. First, I will explain you about the recruitment in government banks. I think you have learned everything about that in the morning session. The procedure in government bank for the recruitment in officer or a clerk level is, I think, standard. Every year, IBPS take two examination for this job requirement. So every candidate has to appear this examination. If you clear this IBPS prelim exam, then you have to appear for the IBPS main exam. Once you clear this main exam, then you will be guided or you will be promoted for the personal interview section. So after clearing the personal interview, you will get the government job. So this is the procedure for government job in banking. But whenever there is a IBPS examination held in India around in August or February every year, so around 40 to 50 lakhs candidate appear for this examination. So no doubt there is a no chance, but there is a little bit, if you wish, if you work hard, you can make a preparation 1 or 2 or 3 years, then you can easily clear this IBPS examination and move forward for the further process of the recruitment. But in private sector bank, there is a different recruitment cycle. Candidate has not to appear any written test over there. Then private sector bank normally takes 1 or 2 in interview, personal interview, and on the base of that, they will select the candidate. So selection procedure in private bank is very easy and very fast. If you get any chance to appear for the private sector bank and appear for the interview, and if you clear that interview, we will be given appointment or offer letter same day or by next day. So within 1 month, your job will start in private sector bank. So now question is that which one is best, government bank job or private bank job? So I would like to say that both job are same if you are on a payroll of the bank, whether you are on State Bank of India or on Bank of Baroda or in other government bank, or if you're in a private bank like HDFC, Kotak, Yes Bank, ICICI, Access Bank. If your job is on-roll job, then there is a huge benefit for you. Both job contain the same benefit because you become a banker under the RBI. Okay. So what are the benefits that banker get once he has been selected as a banker for particular private bank? So I will explain you the few benefits of private sector bank payroll job. First of all, everyone would like to say that, everyone would like to hear that what are the monetary benefit we will get if we selected for the private sector bank job. So first monetary benefit, that the salary offered by the private sector bank for entry level job is from 15,000 to 30,000, 35,000. Okay.
Time of salary is fixed for banking sector because almost on first or 30th of the month or first of the next month, salary will be done or salary will be credited in your account. So you need not to wait for your turn to come for the salary. Apart from salary, if you are on a payroll, then bank will start your PF deduction from the first month. So your saving will start from the day one. Okay. Normally the PF contain 12% of basic amount. So if you are on bank payroll, so every month the 2,500 to 3,500 saving will start for you. So after PF, if you work in a bank for more than 4 years, then gratuity, you are also eligible for the gratuity. That is up to 4% of your basic salary. So forcefully your investment also, your saving will start from this bank job salary. Apart from this two saving that your salary will get deducted. If you work in a bank for almost 1 or 2 or 3 years, then you comes your salary will become more like 20,000, 25,000, 30,000. And then once again you comes under the income tax layer. So as a banker, if you have to save the tax pay, then you start the saving from the salary also. Okay, so third investment start from your side. So at the age of 22, 23, 24, your investment streamline will become a streamline, and every month something is get invested from your side. So this will club up and become huge amount at the end of your career. So this is a big benefit of this banking industry. Second thing, holidays. Any government bank or private bank, all works under the RBI. So if you are on a payroll, you will eligible for the RBI's bank holiday. Every second and fourth Saturday there will be holiday, every Sunday holiday, every government there is a holiday. Apart from that, you will be given 40 to 50 leaves per month per year for your personal work or sick leave or some social work. You can use this leave for your work, and the salary will be paid for that also. For female candidate, there is a, if you work on a payroll in bank, then you will get the maternity leave of 6 to 8 months in that case also. So this is again a big benefit for the female candidate as well. Apart from salary and leaves, a bank will offer you the medical policy as well. So bank will take your medical policy that ranges from 2.5 lakhs to 4.5 lakhs. And in that medical policy, you will include your mother, father, and brother or sister. Apart from one, you and all other three members, you can include in that policy also. So there is a no requirement of other medical policy for your family from in personal way. So you can save at most 15 to 20,000 per year by this medical policy that is offered or that is taken by the bank for you. Apart from medical policy, the bank will take your life insurance policy also. Bank normally take the life insurance of around 25 lakhs to 45 lakhs. That depends on your grade or depends on your post. So you need not to take a life insurance policy at the start of your career. If something happened to us, then this life insurance policy amount will be given to your family. So this is a big benefit. Again, you have no need to take the life insurance policy if you are on a bank payroll job. So these are the medical benefit, insurance benefit, holidays, yearly benefits, then salary benefits. Apart from that, everyone will Once he start earning, then they think about the new house, yeah, big house, yeah, renovation of the house. Then whenever you want to take a housing loan, then bankers have a special rate for their staff. Normal candidate or normal customer can get the bank loan on the person rate of 7 to 9 or 10%, and lots of document required for that customer. But once you are a banker, if you wish to take a housing loan, then bank will offer at the rate of 2.5 to 3.5%. So this is a huge benefit for a banker. Personal loan. If you wish to take a personal loan for your big expenses or some for marriage or some special occasion in your family, if you wish to take a personal loan,
then bank will also provide a huge benefit on personal loan as well. If regular customer wants the personal loan, then bank will ask for their last three years bank income tax return, last 1 year bank statement. Then he asks for the credit report as well. Your CIBIL is not if your CIBIL is not good, they will not allow for the personal loan. But in case of banker, if you are a banker, then bank your all detail bank has here. So whenever you ask for the personal loan, then bank will offer this personal loan at the rate of 4% only. While for regular customer, apart from this old type of document and old payment conditions, they will charge 12-18% of interest rate for the personal loan. Car loan. Everybody wants a car in their family. Okay, so whenever you want to go for the car loan, then bank have also a very good policy for that start. If a regular customer wants a car loan, then bank will provide the 70% of finance for their quotation or for their car and charges 9-14% of interest rate for the car. But if you are on bankrupt payroll and if you wish to take a car, then bank will provide you to almost 100% finance of your quotation value. And also the rate of interest is only 4-5%. So these are the huge benefits that bank will offer to their staff. Now, the main point is how to get the private sector bank job. Okay. So normally private sector bank will never release any publicly ad or never release the ad on social media. Every recruitment in private sector or retail branch banking will happen through the assessment partner or through the consultant only. So if you wish to take a private sector bank, then you have to contact assessment partner or consultant. But once you approach a consultant or assessment partner, but they demand some quality at the beginning of your interview. So what are these quality required for this bank job? In this case, there is one basic requirement in banking is the communication skill. So if you wish for the corporate banking job in private sector, you should have excellent communication skill. Normally, मैं यही बोलता हूँ कि जब आप प्राइवेट सेक्टर बैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको एटलीस्ट 3 languages का कैपेबिलिटी होना चाहिए. आपकी एक मदर टंग होनी चाहिए, क्लियर कट बोलना, पढ़ना और सुनना. आपकी नेशनल लैंग्वेज है हिंदी, उसको आपको क्लियर कट आइडिया बोलना अच्छा आना चाहिए, लिख सकते होना चाहिए या फिर आप समझ सकने चाहिए. और बिजनेस लैंग्वेज है इंग्लिश. कॉर्पोरेट बैंकिंग में इंग्लिश का बहुत वैल्यू है क्योंकि हर एक बैंकिंग का हर एक डॉक्यूमेंट या हर एक कन्वर्जेशन या हर एक कम्युनिकेशन इंग्लिश में ही होता है. तो जब आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत स्ट्रॉन्ग इंग्लिश में होती है तो आपका चांस 70% बढ़ जाता है सिलेक्शन. तो ये पहली रिक्वायरमेंट हुई कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए. अभी दूसरी रिक्वायरमेंट ये है कि आपको बैंक ये डिमांड करती है आपका डोमेन नॉलेज अच्छा. प्राइवेट बैंक में अभी पहले क्या पैटर्न था 2016 से पहले की बैंक पहले कॉलेज में कैंपस करती थी, वहां से अच्छे लड़के कुछ सिलेक्ट करती थी, उसको बैंक में लाती थी, 3 महीने का उसको स्टाइपेंड दे के ट्रेनिंग देती थी 3 महीने के लिए. फिर उसमें से फाइनल नक्की करते थे कि किसको हायर करना है, मतलब आगे लेके जाना है, किसको वहां से छुट्टा कर देना है. लेकिन उस प्रोसेस में बैंक का टाइम बहुत वेस्ट हो जाता था, फाइनेंशियली भी लॉस हो जाता था और वर्क लॉस भी होता था. तो 2016 के बाद उसने वो सिस्टम चेंज कर दिया. अभी 2016 के बाद उन लोगों को जब भी कोई रिक्रूटमेंट करनी होती है तो दे कंसल्टेंट के साथ या असेसमेंट एंड ट्रेनिंग पार्टनर जो ऑल ओवर इंडिया में 5-6 लोग हैं उन लोगों के साथ ही टच में रहते हैं और उसके थ्रू ही रिक्रूटमेंट करते हैं. तो ये लोग ये इंसिस्ट करते हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक की कम्युनिकेशन तो अच्छा होना ही चाहिए, साथ में साथ कैंडिडेट में उसका डोमेन नॉलेज मतलब बैंक में जो प्रैक्टिकल वर्क हो रहा है डे टू डे उसका नॉलेज होना चाहिए. मतलब कैशियर है तो कैशियर का क्या वर्क होता है, अगर टेलर है तो टेलर का क्या ड्यूटी है, रिलेशनशिप मैनेजमेंट है तो उसका क्या ड्यूटी है, CCO हो, CSO हो, कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव हो, JRE हो, या फिर बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर हो, ब्रांच ऑपरेशन मैनेजर हो,
तो आपको काम क्या करना है बैंक में जाके, ये आपको पहले से अगर पता है तो ऐसे कैंडिडेटों का सिलेक्शन पहले हो जाता है। सो अगर आपको बैंक में जॉब लेना है वो भी प्राइवेट में, तो प्राइवेट बैंक में जॉब लेने के लिए कम्युनिकेशन स्किल के साथ उसका भी नॉलेज पहले से लेना शुरू करिए, क्योंकि इसके बेस पे ही आप प्राइवेट सेक्टर बैंक में एंट्री ले सकते हैं। और तीसरा जो रिक्वायरमेंट आता है वो आता है एटीट्यूड। प्राइवेट सेक्टर बैंक में आपको देखो कस्टमर को बोर्ड समझा जाता है, आपको गवर्नमेंट बैंक का एक्सपीरियंस अच्छा हुआ होगा, उसके सामने आप प्राइवेट बैंक में जाके देखो वहाँ का स्टाफ देखो कि इतना वेल डिसिप्लिन होते हैं, वेल कम्युनिकेटिव होते हैं, वेल कस्टमर ओरिएंटेड होते हैं। आप वहाँ पे पहुंचते हो तो कोई ना कोई बंदा आ ही जाता है कि यस सर होते ना गुड फॉर यू, तो प्रोफेशनलिज्म होता है कस्टमर की ओर, तो उससे क्या है कस्टमर को भी एक अच्छा फीलिंग होता है। तो प्राइवेट बैंक अपने स्टाफ में ये एटीट्यूड पहले से लाना चाहती है कि आपका एटीट्यूड कस्टमर ओरिएंटेड या कस्टमर की सेवा करने का होना चाहिए, आपका नेचर हंगर होना चाहिए, आपको लोगों की सेवा करने में पसंद आना चाहिए, मजा आना चाहिए, आपका गुस्सा कभी इतना नहीं होना चाहिए, ठीक है, आपका इंटरपर्सनल स्किल अच्छा होना चाहिए, आपका टीम मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, आप इमोशनली भी स्मार्ट होने चाहिए। तो ये बहुत सारी एटीट्यूड बैंक के इंटरव्यू में ही से देख लेती है। अगर वो आपका इंटरव्यू में उस सब को ये कुछ लगता है कि नहीं ये कैंडिडेट बराबर है, इसका एटीट्यूड ठीक है, तभी जाके वो आगे लेके जाती है। तो प्राइवेट सेक्टर बैंक में जॉब लेना इजी है, और अगर पेरोल है तो फिर गवर्नमेंट क्या प्राइवेट का कोई फर्क नहीं पड़ता है। प्राइवेट बैंक भी उतना ही सैलरी देती है जितना गवर्नमेंट देती है, फायदा दोनों प्रॉब्लम एक दूसरे का कंपैरिजन देखें तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस गवर्नमेंट जॉब में बहुत टफ होता है जबकि प्राइवेट बैंक में इजी होता है। प्राइवेट बैंक में कंपटीशन बहुत स्किल लोगों के साथ ही होती है, पूरी भीड़ के साथ कंपटीशन नहीं होती है। तो गेट द प्राइवेट बैंक जॉब इज वेरी इजी, बट दे डिमांड सम गुड क्वालिटी कैंडिडेट। अगर आपके पास वो गुड क्वालिटी है तो फिर आप प्राइवेट सेक्टर बैंक में अपना करियर बना सकते हैं। वहाँ पे वर्क बहुत होता है, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है, सो वर्क प्रेशर भी बहुत होता है, लेकिन आप यंगस्टर को तो क्या फर्क पड़ता है। अगर आपने आपके लाइफ के स्टार्टिंग के स्टेज में एक दो साल में बहुत मेहनत किया तो फिर आगे का लाइफ आपका बहुत शांति वाला है, आगे का करियर आपको कितना हेडेक वाला नहीं रहेगा, है ना। तो मैं आप यंगस्टर जो है ग्रेजुएशन का खत्म होने पर आए हैं तो आपको कुछ शॉर्ट एक डिसीजन या एक शॉर्ट एक्शन लेना स्टार्ट करना पड़ेगा। गुजरात में हो, सूरत में हो, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की अपनी ब्रांच है तो आपको भी पता है कि देयर इज अ ह्यूज स्कैसिटी ऑफ न्यू जॉब, ठीक है ना। तो आप बच्चों के लिए तो बेटर बेटर फ्यूचर के लिए कोई अच्छा करियर मिल जाए कि उसके बारे में आपको अभी से प्रिपेयर होना शुरू करना चाहिए, क्योंकि ये शुरू करोगे तभी जाके आपको 5-6 महीने में अच्छा जॉब मिलने का चांस है, वरना अनएम्प्लॉयमेंट तो मार्केट में बहुत चल रही है, ठीक है। तो आपको जॉब नहीं मिले ऐसा भी हो सकता है मार्केट में, और बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जिसको 2-3 महीने में भी अच्छी जॉब मिलता है। तो हमारे पास क्या है क्या नहीं है उसका मैंने आगे भी कल भी सेशन में बात किया था कि मुझे मेरा अगर जजमेंट करना है, मुझे मेरा डेवलपमेंट करना है तो मुझे क्या करना है। तो कल मैंने बताया था कि हर एक बच्चे को अपना स्वॉट एनालिसिस करना चाहिए। मैनेजमेंट में एक साइंस है स्वॉट एनालिसिस, शायद आपने सुना भी होगा या करवाया भी होगा। स्वॉट एनालिसिस क्या होता है, स्वॉट में एस मतलब स्ट्रेंथ, बी डब्ल्यू मतलब वीकनेस, ओ मतलब अपॉर्चुनिटी, टी मतलब थ्रेट्स। तो ये स्वॉट एनालिसिस जब आप करियर का स्टार्टिंग कर रहे हो ना तो आपको खुद को अपने बारे में ये एनालिसिस करना है, ठीक है, और ये रियलिस्टिक होना चाहिए, किसी को दिखाने के लिए ये असेसमेंट हमें नहीं करना है। स्पॉट एस मतलब स्ट्रेंथ, तो मुझे मेरी स्ट्रेंथ के बारे में पहले से पता होना चाहिए कि कौन सा मेरा प्लस पॉइंट है, क्या मैं बहुत इंटरेक्टिव हूँ, क्या मैं लोगों मेरा एक नेचर ऐसा है कि मैं लोगों से मिलजुल जाता हूँ, मेरा कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है, मेरी कंप्यूटर लिटरेसी बहुत अच्छी है, मेरी राइटिंग स्किल बहुत अच्छी है या मेरा ड्राफ्टिंग बहुत अच्छा है, तो ये आपकी स्ट्रेंथ है। आपको अगर ये स्ट्रेंथ पता है तो उस स्ट्रेंथ के बेस पे आपको करियर में आगे जाने में हेल्प मिलता है, आपको ये पहले से आपकी स्ट्रेंथ का पता होना चाहिए। सेकंड ऑप्शन आता है वीकनेस। सो अगर आप खुद अपना एनालिसिस करते हो तो आपको अपना वीकनेसेस पता होना चाहिए,
वीकनेसेस बहुत बार आपको परेशान कर देती है, और एज ए इंजीनियर उसी सूरत के आसपास के इंजीनियर तो वी आर वेरी वीक इन कम्युनिकेशन स्किल, हमारी इंग्लिश बहुत खराब है ना। तो हमारे पास जो भी थोड़ी बहुत इंग्लिश है वो टेक्निकल इंग्लिश है, सो सिस्टमेटिक इंग्लिश कैसे हो, इससे मतलब इम्प्रेसिव इंग्लिश बोलना है हमें पता ही नहीं, तो शायद ये आपकी कम्युनिकेशन स्किल आपकी वीकनेस हो सकती है। जिस फील्ड पे करियर बनाना है उसका टेक्निकल नॉलेज नहीं है तो टेक्निकलिटी भी आपकी वीकनेस हो सकती है। शायद अपने आपको आप इंफीरियर समझते हो, इंफीरियरिटी लगती है, ऐसे माहौल में गए नहीं हो तो ये आपकी वीकनेस है, क्योंकि कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में जाओगे तो ऐसा माहौल भी मिलेगा वहां पे जाके, खुद अगर आपके पास कितना भी नॉलेज है लेकिन आप वो एटमोसफियर में सेट ही नहीं हो सकते तो ये आपकी वीकनेस है। सो वीकनेसेस को पहले पहचानो और उसके ऊपर वर्क करो, क्योंकि वीकनेसेस पे जितने सारे जितना वर्क करोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, और वही वीकनेसेस एक दिन आपके लिए स्ट्रेंथ बन सकती है, और उसी स्ट्रेंथ के बेस पे आप अपना करियर बिल्ड कर सकते हैं। सो स्ट्रेंथ और वीकनेस सबको अपने बारे में पता ही होना चाहिए, नहीं पता है इसे तो अभी से कर लो, आप अपनी टीम से सॉरी आप अपना प्रोफेसर लोग है जो मैडम है सर है उससे साथ मिलके भी आप ये एनालिसिस करवा सकते हैं। उसका थर्ड पायदान है अपॉर्चुनिटी। बहुत सारे इंजीनियर्स जब फ्रेश होते हैं तब उसको आइडिया नहीं होता है कि मेरे लिए कौन सी अपॉर्चुनिटी अच्छी है। ज़्यादातर ग्रेजुएशन करने के बाद हम लोग क्या करते हैं कि फ्रेंड ने वो किया तो चलो हम वो करते हैं, एक फ्रेंड गवर्नमेंट जॉब में गया तो चलो हम भी जाते हैं, एक फ्रेंड ने कोई आईटी फील्ड का कोर्स करने को किया है तो चलो हम उसके पीछे जाते हैं। तो वी डोंट हैव अ श्योर श्योर आइडिया कि मुझे क्या करना है ना, मेरी अपॉर्चुनिटी क्या है। वो अपॉर्चुनिटी अगर आपकी आई साइट ऐसी है ना तो हर एक जगह पे वहां पे भी आप नजर घुमाएं आपको अपॉर्चुनिटी दिखनी चाहिए। अपॉर्चुनिटी कभी सामने से बोल के नहीं आएगी कि मैं आपके लिए अपॉर्चुनिटी हूँ, ठीक है। सो एक याद रख लेना, अपॉर्चुनिटी कहीं पे भी मार्केट में आपके आसपास हो सकती है, अगर आपको उसको पहचानने आ गया ना तो आप उसको पकड़ सकता है, और अपॉर्चुनिटी अगर पकड़ने को आपको आ गया ना तो फिर आपने लाइफ में कभी रिग्रेट का टाइम नहीं रहता है। फोर्थ सेक्टर उसमें आता है थ्रेट्स। थ्रेट्स मतलब खतरा, कुछ चीजें कुछ हमारे में ऐसा होता है जो हमारे लिए करियर में खतरा हो सकता है। तो ये खतरा क्या है हमारे लिए, जैसे आपको बैंकिंग में काम करने जाना है, आपको कंप्यूटर तो आते ही नहीं तो बैंक में कैसे काम करोगे, क्योंकि बैंक में हर एक आउटपुट आपको कंप्यूटर के थ्रू देना है ना। तो इफ यू डोंट हैव अ कंप्यूटर लिटरेसी और कंप्यूटर एक्सपर्टिज्म देन देयर इज अ थ्रेट फॉर यू, यू कैन नॉट वर्क इन अ बैंक, ठीक है। सेम वे कोई भी आप इंडस्ट्री में, आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रिकल फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो लेकिन आपको फंडामेंटल ऑफ इलेक्ट्रिकल ही पता नहीं, सिर्फ आप बातें कर सकते हो, टेक्निकलिटी इलेक्ट्रिकल की है नहीं, तो आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में करियर बनाने में थ्रेट्स है, ठीक है। आप इलेक्ट्रॉनिक्स में काम कर रहे हो अगर आपको बेसिक प्रोग्रामिंग इलेक्ट्रॉनिक्स की पता नहीं है, ठीक है, तो आप कैसे काम करोगे इलेक्ट्रॉनिक्स में। इसमें उसमें भी पीएलसी आता है, स्काडा आता है, प्रोग्रामिंग बहुत कुछ आता है। अगर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में आपको करियर बनाए तो उसका फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कर होना पड़ेगा, उसका जो टेक्निकल रिक्वायरमेंट है वो स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। बिना सिर्फ थियोरी का पढ़ाई करके फिर आप मार्केट में जाओगे तो आप एक्सेप्ट नहीं होंगे, फिर आपको करियर का कोई और ही पहलू छोड़ना पड़ेगा, आपको करियर को ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। सो स्वॉट एनालिसिस एक ऐसा टूल है कि जिसके बेस पे आप अपना खुद का एक एनालिसिस कर सकते हो, और उस जो जो खामियां हैं या आपका स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, आपका थ्रेट्स है, तो उसको एक लिस्ट बना सकते हो, और उसके ऊपर अगर दो तीन महीने भी आपने काम कर लिया ना तो जो जो आपकी खामियां हैं या स्ट्रेंथ है उसका यूज करके आप अपनी करियर आगे की ओर ले जा सकते हैं। सो स्वॉट एनालिसिस इज द मेजर पार्ट इन पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जो सबको अपने लिए करना चाहिए। स्वॉट एनालिसिस के बाद हमारा सबसे पहला पॉइंट तो कम्युनिकेशन स्किल का। तो करियर के स्टार्टिंग में कम्युनिकेशन स्किल का इतना क्यों रिक्वायरमेंट आता है। सो आप बच्चे भी जानते हो कि इंग्लिश का कम्युनिकेशन करना हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि इंग्लिश आज के दिन में बिजनेस लैंग्वेज बन गई है। कोई भी फील्ड में आपकी इंग्लिश जितनी अच्छी उतना आपका करियर जल्दी आगे बढ़ेगा, ठीक है। अभी एज ए इंजीनियर एक ही क्वेश्चन आता है कि सर इंग्लिश सुना तो बहुत है, समझ भी बहुत जाते हैं, है ना, लेकिन बोल नहीं पाते, तो इसका क्या इलाज है। देखो बेटा
आप लोग करीबन 12 प्लस 4 14 15 साल से आप लोग इंग्लिश इतना सुने हो, इतना पढ़ाई किया है और इतना लिखा है कि आपके अंदर बहुत सारा इंग्लिश भरा है. सो इफ यू विश यू कैन स्पीक. लेकिन हमें डर लग रहा है कि हमें ग्रामर नहीं आती है, हमें वर्ड पावर हमारा या वोकैबुलरी हमारे पास नहीं है, तो हम इंग्लिश कैसे बोलेंगे? देखो उसका कोई इलाज नहीं है. हम लोग इंग्लिश डर की वजह से नहीं बोल रहे कि लोग क्या कहेंगे, इसको इंग्लिश नहीं आती है या लोग हंसेंगे, तो इसी डर की वजह से हम बोल ही नहीं पा रहे. तो मेरा एक सजेशन है बेटा कि कभी भी इंग्लिश बोलना है ना तो कोई इतना पढ़ाई की जरूरत नहीं है या इतना रट्टा मारने की भी जरूरत नहीं. इंग्लिश बोलना करना है तो आपको इंग्लिश बोलना पड़ेगा. कल भी मैंने बताया एग्जाम्पल, मैंने स्विमिंग का बताया था कि अगर मुझे स्विमिंग करनी है तो मैं किनारे पे बैठ के स्विमिंग नहीं सीख सकता. किताब पढ़ के भी मुझे स्विमिंग नहीं आएगी. स्विमिंग मुझे सीखनी है तो मुझे पानी में कूदना पड़ेगा. जब पानी में कूदूंगा तो थोड़ा डूबूंगा भी, थोड़ा पानी भी पी जाऊंगा, लेकिन एक दो बार में मुझे आइडिया आ जाएगा कि हैव टू मूव माय हैंड और लाइक, अदरवाइज तो मैं गया. सो प्रैक्टिकली किया तो आप स्विमिंग सीख गए. ऐसा ही काम इंग्लिश का है. इंग्लिश में आप कितनी भी किताबें पढ़ोगे, कितना भी ग्रामर का नॉलेज लोगे या कितनी भी वोकैबुलरी बढ़ाओगे, आप बोल नहीं पाएंगे. इंग्लिश बोलने के लिए इंग्लिश बोलना शुरू करना पड़ेगा. सो शुरू कैसे करना है? पहले शॉर्ट सेंटेंस बोलना शुरू करिए. आपके आसपास में डे टू डे बहुत सारा वर्क हो रहा है, ठीक है, तो धीरे धीरे छोटे छोटे सेंटेंस बोलना शुरू करो. उससे क्या है, कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है. जैसे एक्सक्यूज मी, मे आई हेल्प यू, कैन आई डू दिस वर्क, कैन आई बोरो योर मोबाइल, मे आई यूज योर पेन, shall we go for movie, you know, I'm not feeling well, I'm feeling bored. ये सब शॉर्ट सेंटेंस है जिसका यूज करके आप एक कॉन्फिडेंस ला सकते हो, ठीक है ना. कोई भी गड़ी गेम खेलने से पहले लोग नेट प्रैक्टिस करते हैं ना, तो आपको भी इंग्लिश का बड़ा अगर लेक्चर देना है तो पहले शॉर्ट प्रैक्टिस शुरू करो. जब छोटा छोटा इंग्लिश बोलना करोगे ना तो कॉन्फिडेंस दिन ब दिन बढ़ता जाएगा. वही प्रैक्टिस एक दिन बड़ा इंग्लिश बोलने में आपको हेल्प करेगी. तो ये कभी मत सोचो कि वो क्या सोचेगा, सामने वाला क्या सोचेगा, है? वो तो जो भी सोचता है. आप कभी इंग्लिश बोले हो तो आपको किसी सामने वाले ने, आपको फ्रेंड है या गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड, टीचर्स, फैमिली वाले ने बोला कि तुम खराब इंग्लिश बोलते हो, तुम्हें आती नहीं इंग्लिश क्यों बोलते हो, ऐसा तुम कभी नहीं बोलते. लेकिन हमारे दिमाग में एक अंदर घुस गया है कि वो क्या सोचेगा, सामने वाला क्या सोचेगा. तो ये हमारा परसेप्शन है, हमारी कल्पना ही है, हमारी इमेजिनेशन है. उसने तो बोला नहीं लेकिन हमने एक इमेज बना लिया कि वो क्या बोलेंगे, और यही सबसे बड़ा रीजन है कि बोल नहीं पाते. सो आज से एक नक्की करो कि अभी भी 3-4 महीने हमारे पास है, हम आज से अगर प्रैक्टिस करेंगे इंग्लिश बोलने का, तो थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा बोल बोल के आप एक दिन 2-3 महीने भी इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि कहीं पे भी अगर आपको कन्वर्जेशन करना है इंग्लिश में तो यू कैन इजीली डू. इंग्लिश बोलने का प्रैक्टिस बहुत सारा हो सकता है. कभी भी आप अगर लग रहा है कि इंग्लिश बोलने का प्रैक्टिस करना है तो आईने के सामने चेयर लगा के बैठ जाओ, है ना, जोर जोर से इंग्लिश में रीडिंग करो. एट दैट टाइम आपका फेशियल एक्सप्रेशन देखो कि आपका फेस कहाँ पे मुड़ रहा है, टेढ़ा हो रहा है, मेढ़ा हो रहा है, रोने जैसा लग रहा है, हंसने जैसा लग रहा है ना. तो क्योंकि ये फर्स्ट इंप्रेशन है. अगर आप बोलने के टाइम पे आपका फेस में एक्सप्रेशन चेंज हो रहा है तो यू नीड टू वर्क ऑन दैट. तो अगर आईने के सामने बैठे हो तो दो चीज हो सकती है, आपकी फेस की एक्सप्रेशन हो सकती है अच्छी, जो खराब हो रही थी उसके ऊपर वर्क कर सकते हो. आपकी टंग की क्लियरिटी अच्छी हो सकती है क्योंकि रियाज हो रहा है ना, प्रैक्टिस हो रहा है, ठीक है. और लाउडली बोलने से हमारा थ्रोट जो है वो भी क्लियर हो रहा है. तो हर जगह पे फायदा है. ऐसा प्रैक्टिस आप अभी से स्टार्ट कर सकते हैं. सो इंग्लिश का प्रैक्टिस अभी से शुरू कर दो वरना फंसोगे. अच्छा जॉब नहीं मिलने का, गुजराती हम स्टूडेंट को अच्छा जॉब नहीं मिलने का रीजन में 80% यही रीजन है कि हमारी इंग्लिश अच्छी नहीं है. जब हमें बोलना होता है नहीं बोल सकते हैं, और इसी रीजन से हम अपना प्रेजेंटेशन नहीं कर पाते ना. अपना जो कैपेबिलिटी, वी आर टेक्निकली स्ट्रॉन्ग, हम टेक्निकली अच्छे हैं, लेकिन सिर्फ टेक्निकली से क्या होता है, जब ऐसे लेवल पे ऐसी कंपनी पे आपको रिप्रेजेंट करना आता है उस लेवल का, जब आपकी टेक्निकलिटी आपकी कम्युनिकेशन के साथ मैच नहीं होती है, तो आपको खुद से हीन भावना अंदर से लगती है, यार मैं कितना भी होशियार हूँ लेकिन मैं बोल तो सकता नहीं हूँ, तो मैं करूँगा क्या. तो ऐसा फीलिंग अभी से छोड़ दो, अभी से प्रैक्टिस मोड में आओ. 2-3 महीना उसके दिल लगा के, जी जान लगा के काम करो, और 2 महीने में बहुत अच्छी इंग्लिश हो सकती है.
और जब इंग्लिश कम्युनिकेशन आपकी स्ट्रॉन्ग हो जाए तो फिर कॉन्फिडेंस देखो आप कहाँ जा सकते हो. सो कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रॉन्ग करो, पर्सनालिटी पे मैंने बोला वो स्पॉट एनालिसिस कर लो. और रही बात बैंक जॉब की, बहुत इंजीनियर हो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी मार्केट में मिलती है, गवर्नमेंट जॉब में भी बहुत सारी रिक्वायरमेंट आ रही है, लेकिन एप्लीकेंट भी बहुत सारे ज्यादा है गवर्नमेंट जॉब के लिए. तो प्राइवेट बैंक के लिए भी सोच सकते हो, प्राइवेट बैंक में जॉब आपके होम टाउन में मिलने का 90% चांस है, उसमें रिलोकेशन वाली जॉब नहीं होती, सैलरी पे आउट अच्छा होता है, और प्राइवेट बैंक में प्रमोशन काम करने वाले का होता है, सीनियरिटी के हिसाब से नहीं होता है. तो जिन लोग को हार्ड वर्क करने का पसंद है, स्किल अच्छा है, प्राइवेट बैंक में इजीली एंट्री लेके. एग्जांपल ऐसा होता है कि इंजीनियर्स बैंकिंग इंडस्ट्री में सबसे अच्छा परफॉर्म करते हैं, अपार्ट फ्रॉम बीकॉम एंड ऑल, अगर तो कॉमर्स करके उससे ज्यादा इंजीनियर अच्छा प्रूव होते हैं वहाँ पे एज अ बैंकर, क्योंकि इंजीनियर के पास टेक्निकल और एनालिटिकल स्किल बहुत अच्छा होता है. तो ये बैंक में इंजीनियर का प्रमोशन होगा क्या, उसका करियर सक्सेसफुल रहेगा क्या, तो वो वहाँ पे कोई डाउट नहीं है. इंजीनियरिंग हमारा कॉमर्स खराब हो सकता है, ठीक है, हमारा कैलकुलेशन खराब हो सकता है, लेकिन बैंक में वो कुछ काम करना ही नहीं है. बैंक में कोई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मैनेज नहीं करना है, बैंक में कोई बैलेंस शीट आपको नहीं बनाना है, और बैंक में कोई लेजर वाउचर आपको नहीं बनाना है. तो ऐसा टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि मेरा कॉमर्स फील्ड नहीं है तो मैं बैंक में क्या करूँगा. कोई भी इंजीनियर बैंक में बहुत अच्छा प्रूव होता है, फिर वो गवर्नमेंट बैंक हो प्राइवेट बैंक, ठीक है. सो दिस इज एवरीथिंग अबाउट द टुडे सेशन, ठीक है, जो मुझे बोलना था. अभी मुझे क्वेश्चन ज्यादा पसंद होते हैं कि लोग मुझे क्वेश्चन पूछे, कि मैं वन वे थ्रो में मुझे फील नहीं होता है, प्रॉपर मजा नहीं आ रहा है. ओके रवीश सर और मैम, आप देख लीजिए कि कोई क्वेश्चन है तो मुझे पूछे, मुझे उसमें ही ज्यादा इंटरेस्ट रहता है. डियर स्टूडेंट्स प्लीज आस्क क्वेश्चन इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस बैंकिंग जॉब्स एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट और डेवलपमेंट एंड हाउ टू गिव इंटरव्यू, हाउ टू फेस इंटरव्यू. इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस सब्जेक्ट यू मे आस्क. You can ask. Hello? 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 Students? Dear students, this is golden opportunity for you that you are with the eminent expert. Our institute, different departments, more than 300 students take advantage of sir's knowledge. Sir guided different department students like from civil, from CSE department, right, from chemical department. So more than 300 students gained so many knowledge from sir. So this is a very right and good opportunity. If you have any question, any doubt, yes, you want to ask in your own language, you can communicate with sir. તમને કોઈને સવાલ હોય આ બાબતે તો તમે પૂછો. દિવ્યસા, અંકિત, સાહિલ, હલો, રિજવાન, અમીષા, પ્લીઝ અમીષા, તમને ક્વેશ્ચન જોવા જોઈએ. તમે કેમ ક્વેશ્ચન નથી પૂછતા એમ? હલો, ઓકે સર. સર ફ્રોમ સ્ટુડન્ટ સાઈડ આઈ વિલ, એમના જે મનની વાત છે જે એ લોકો શેર નથી કરી શકતા, સો દુતલ સર આઈ વિલ ટ્રાય ટુ ગેટ ધેર ક્વેરી ટુ યુ. લાઈક સર, ઇફ આઈ એમ હેવિંગ અ નોલેજ, ઇફ આઈ એમ હેવિંગ અ કેપેબિલિટી, આઈ એમ હેવિંગ અ લોટ્સ ઓફ ડાઉટ, બટ ધો આઈ એમ ફીલિંગ ફિયર, સો હાઉ કેન આઈ ધેટ રિમૂવ ફિયર ટુ આસ્ક અ ક્વેશ્ચન. This is also part of communication and personality development that they have to remove that fear. Ma'am, mistake, simple, simple question. हम लोग जब schooling करते थे ना, school में पढ़ाई करते थे ना, तब कोई एक बच्चा ऐसा होता था जो बार बार सर मैम हर दो मिनट पे सर मैम करता था, है ना. और हमें लगता था वो साला पागल हो गया है, चिटकू है, बार बार सर मैम करता रहता है. वो पागल चिटकू नहीं था,
है ना, उसको क्यूरियोसिटी बहुत थी, वो कोई भी चीज एज्यूम करना नहीं चाहता था कि सर ने ऐसा क्यों बोला ना, और 99% स्टूडेंट एज्यूम कर रहे सर ने बोला तो ठीक ही होगा, हमें क्यों डाउट करना है। लेकिन वो एक ही बंदा ऐसा है जो एज्यूम करना नहीं चाहता, सर शायद गलत हो सकते हैं या सर सही है तो मुझे एक्सप्लेन कर दे। तो यहाँ पे वही टर्न आ जाता है, सब अपना अपना कि सर बोल रहे हैं बड़े लोग हैं तो सही बोल रहे हैं मुझे, है ना, हमें क्यों डाउट करना है। तो डाउट कुछ नहीं होता है, आप सर में करो बहुत अच्छी बात है, कभी भी कोई भी चीज एज्यूम मत करो, इफ यू आर ऑन अ डाउट से जस्ट एक्सप्लेन सर, ट्रेनर और सर कि सर मुझे इसके बारे में डाउट, आप मुझे थोड़ा समझा दे। और यही होना चाहिए, बच्चों नहीं बोल पा रहे कोई बात नहीं, शायद उसकी कुछ पर्सनल इश्यू हो सकते हैं, या अगर वो अपना अपने, मैंने बोला ना वो स्वॉट एनालिसिस क्या होता है, तो स्वॉट एनालिसिस यही होता है ना, हम आजू बाजू का देख के अपना एनालिसिस कर लेते हैं, प्रॉब्लम यही होती है कि हमारी डेवलपमेंट नहीं होती है पहले। वेरी ट्रू सर, इफ एंड इफ नो वन विल आस्क, यू आर वेरी ट्रू सर, कि अगर किसी बच्चे ने नहीं पूछा तो मैं क्यों पूछूं, राइट। तो ऐसा भी बहुत बार बच्चों को हो जाता है, बट सर आइडिया इज वेरी नाइस की कि ये स्किल तो हमें डेवलप करना ही चाहिए, बिकॉज व्हेनेवर वी आर डूइंग जॉब एनीवेयर तो सर हमें अच्छे से अपने आप को प्रेजेंट तो करना पड़ेगा। अगर हमें किसी ने सर कहीं पे हम काम कर रहे हैं ठीक है, और हमें वो समझ में नहीं आया या उसका ऑपरेशन कैसे वो हमें नहीं पता चला, और वैसे ही सिर्फ हमने सुन लिया और हमने कैसे भी काम कर दिया और उसका आउटपुट जीरो है, तो बेटर है कि कोई क्यूरियोसिटी है तो हम क्वेश्चन पूछेंगे, so that type of problems we can avoid. So dear students, this is also a part of your personality development and communication skill, that you have to ask the question, क्योंकि जब जॉब पे जाओगे तो आपने सुन लिया और कुछ भी कर दिया ऐसा नहीं चलेगा, you have to very clear about your work, your job profile, आपका role क्या है, तो वो भी आपको अच्छे से present करना बहुत जरूरी है, सर ने बहुत ही अच्छे से समझाया। तो दिव्येशा, हेमंत, जेमिला, ऋषि, if you want to ask anything directly to sir, so sorry to hear with a few minutes, so you can ask. તમને કોઈને ઇન્ટરવ્યુ માં તમે ઇન્ટરવ્યુ દેવા જઈશો તો તમને કેવા કેવા પ્રોબ્લેમ ફેસ થશે એના વિશે તમારે જાણકારી તો મેળવવી જોઈએ ને તમારે લોકોએ, તમે એવું એવું ડિસ્કસ કરો સર ની સાથે। હેલો सर, इन लोगों का ये सर कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं, मैंने बोला ना हमने डिस्कस किया कि बच्चों को कभी ऐसा होता है कि भाई किसी ने क्लास में क्वेश्चन नहीं पूछा और मैंने पूछा, तो ऐसा भी बहुत सारे बच्चों को होगा। ये अभी क्या है ऑनलाइन। तो रवि सर, ऑन बिहाफ ऑफ आवर स्टूडेंट आई विल डिस्कस वन क्वेश्चन विद सर, दैट सर यस दैट स्टूडेंट्स आर फ्रॉम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड एंड दे आर दैट the listening is the personality development and communication skill lecture, okay, so if any student thinks that I am very talented having a very good CGPA and I am very talented, but if that student don't have good communication skill, right, or he don't have a good power to convey his thoughts to anyone, so how that drawback will impact to their career sir, please discuss। आज का जो ट्रेंड है ना मार्केट का और कॉर्पोरेट इंडस्ट्री का, वो ऐसा है कि ज्यादातर रैंकर को जो है ना, रैंकर होते हैं ना तो जिसका मार्कशीट में 9 से ऊपर सीजीपीए आता है, उन लोग को जॉब कम मिलती है ना, हरामी लोगों को पहले मिल जाती है, ये हमारा ऑब्जर्वेशन है, ठीक है ना। स्टूडियस लोग होते हैं ना, दे आर थियोरेटिकली टेक्निकली वेरी स्ट्रॉन्ग, लेकिन उसका प्रेजेंटेशन ही नहीं है ना। तो मेरे बहुत सारे ऐसे फ्रेंड है जो साइंटिस्ट है, सीनियर साइंटिस्ट है फाइजर में, वो खुद मतलब वो क्या बोलते हैं, स्वीकार कर लेता है कि मैं किसी के अंडर में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता हूँ लेकिन मैं कभी मैनेजर नहीं बन सकता, ये मेरी ड्रॉबैक है ना। तो हम लोग बोले पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं, टेक्निकली आप कुछ भी लाओ हम इतना एनालिसिस करके आपको देंगे कि आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन अगर कोई प्रेजेंटेशन का टाइम आया, कहीं पर डीलिंग करने का काम आया, कहीं टेक्निकल कमर्शियल काम करने का काम आया, हम फंस जाएंगे, रिस्पेक्ट टू दैट। तो स्टूडियस लोगों का होशियार होना बहुत जरूरी है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग है तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपकी प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन नहीं है तो बेटो वर्क करना स्टार्ट करो, क्योंकि वरना आप अपने आप को सेल ही नहीं कर पाओगे वहां पे, है ना। और आपकी मार्कशीट का 9 CGPA लेके कोई बैंक या कोई कंपनी लोन लेने वाला नहीं है, ठीक है ना, आपको सिर्फ पास क्लास फर्स्ट क्लास है तो इट्स ओके। तो अगर रैंकर है ना तो रैंकर जैसा स्किल भी रहा हो वहां पर,
ना, तो वो अगर रहे तो जॉब आपके लिए बहुत अच्छी है, बहुत बड़ी कंपनी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन आपके लिए खड़ी है, लेकिन वे ऑफ प्रेजेंटेशन आपका अगर नहीं है तो आप आगे नहीं जा पाओगे. सो दिस इज माय व्यू. परफेक्टली राइट सर, कि अगर हमारे पास नॉलेज है, टैलेंट है, अच्छी मार्कशीट भी है, बट हमें क्या कहाँ पे बोलना है वो हमें नहीं पता है, तो वो भी हमें जॉब पे बहुत ही इफेक्ट करता है. वैकी तो ये भी सर आपने बहुत ही अच्छे से बताया. तो नाउ आई थिंक रविश सर, आई डोंट थिंक एनी स्टूडेंट हैव डाउट सर, ऑलरेडी एक्सप्लेन वेरी नाइसली, एंड फ्रॉम स्टूडेंट साइड वी रेज सम क्वेश्चन टू सर एंड सर ऑल्सो डिस्कस. तो नाउ आई विल रिक्वेस्ट रविश सर दैट प्लीज सर प्रोसीड विद द वोट ऑफ थैंक्स. थैंक यू सर. ओके okay, I take privilege to convey vote of thanks to speaker Dudat sir for sparing your valuable time from your busy schedule. I would like to thanks our Vidya Bharati Trust principal Dr. Piyush Jain, department head Chirag B. Patel, PNP officer Dr. Damyanti for organizing this event. I would like to thanks our TNP team and all faculty member for their help and support for successful execution of program. Thanks to dear students and other audience for joining session. Thank you. Here session is closed. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome. Okay.